अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मेरा नाम अब्दुल अजीज़ है और आपकी खिदमत में आज मैं एक बहुत अच्छी प्रोडक्ट लेके आया। ये है इंस्टेंट इलेक्ट्रिक हीटर। ये इलेक्ट्रिक हीटर हमारे जो भाई हॉस्टल्स में रहते हैं या फिर वो लोग जिनके घरों में गैस का इशू है, उनके लिए बहुत ही कारामद प्रोडक्ट है। और ये प्रोडक्ट आपको चंद सेकंड्स में पानी देती है। इसका जो पानी देने की टाइमिंग है वो सिर्फ 2 सेकंड्स के बीच में ये पानी आपको गर्म दे सकती है। इसमें क्या सिंपल यूजेज में है कि इसमें एक साइड से आपने ठंडे पानी का इन देनी है और दूसरे साइड से आपने गर्म पानी की आउटपुट ले लेनी है। अब आपको बताता चलूं कि आपके जेनों में एक सवाल होगा कि ये हमें मिलेगा कैसे। पूरे पाकिस्तान में हम डिलीवरी देते हैं। नीचे हमारा एक नंबर चल रहा होगा, आप उस पर कॉल कर सकते हैं। अगर आपको इस तरह की और मज़ीद यूज़फुल प्रोडक्ट्स चाहिए तो आप हमारे चैनल को फॉलो कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया आपका।